दोस्तों शायद ही कोई ऐसा हो जिसको स्नोरिंग, नाक का आवाज़ आना, जिसको हम लोग बोलते हैं खराटे, इसका कंप्लेन नहीं रहा हो। वाइफ को हस्बैंड से, हस्बैंड को वाइफ से है, और स्पेशली दो लोग मोटे हैं उनके वाइफ और हस्बैंड को तो पक्का ही होता है। और ये खराटे के बारे में अभी आपको बताऊंगा डिटेल में। खराटे का मेन मतलब क्या है? मतलब है कि बहुत होर्स और हार्स, बड़ा बड़ा तेज आवाज़ आना जब हम नींद में चले जाते हैं, डीप स्लीप में जाते हैं। ये देखा जाता है, ये खराटे क्यों होती है, ये देखा जाता है कि जब हम नींद में जाते हैं डीप स्लीप में, तो हमारे जो पैलेट है, हमारे मुंह के ऊपर का जो हिस्सा है जिसमें मसल्स होते हैं पीछे के पोर्शन में, वो रिलैक्स हो जाता है। और जब रिलैक्स होता है तो वो नीचे गिर जाता है, और वो जो पैसेज होता है विंड का, उस पैसेज को छोटा कर देता है। और उस वक्त हम लोग छोटे जगह से जब हवा ज़्यादा जाती है तो वो वाइब्रेट करता है और उसी से आवाज़ आती है। तो मोस्टली ये मसल्स ऑफ द माउथ का वाइब्रेशन की वजह से ये होता है। और ये तब होता है ज़्यादातर जब हम सीधा होके सोते हैं, तो ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को होता है। अब ये जाता है कि भाई कोई कोई को हो रहा है, कोई को नहीं हो रहा है। ये देखा जाता है मोटे लोग करीब करीब सबको होता है, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा एयर खींचना होता है और वो वाइब्रेट करता ही है। दूसरा आता है जिनके नेज़ल कंजेशन रहता है या डिविएटेड नेज़ल, नाक का सिप्टम टेढ़ा होता है, उनको ज़्यादा होता है। और एक तीसरा ये देखा जाता है कभी शराब पी के, अल्कोहल पी के कोई सोता है, तब ये बहुत ज़्यादा होती है। ये देखा जाता है जब नींद कम आए तब ज़्यादा होती है। और ये देखा गया कि स्ट्रेट सोने में ज़्यादा होती है, अगर साइड पोस्चर में सोया जाए तो इतनी नहीं होती है। तो ये सब कारण है। ये देखा जाता है कुछ लोगों का एनाटॉमिकल कारण होता है, कुछ ये मोटापा और अल्कोहल और नींद ना लेने की वजह से भी होता है। तो ये खराटे का मेन कारण है। अब आप ये बोलेंगे सर फिर इसका करना क्या है, इससे तकलीफ क्या क्या हो सकती है? इससे हाई ब्लड प्रेशर हो सकती है, नेक्स्ट डे पता चलता है आपको सारा दिन नींद आ रहा है, कंसंट्रेशन नहीं हो रहा है। इससे आगे हार्ट की बीमारी और दूसरी बीमारी, स्ट्रोक की बीमारी भी हो सकती है हाई ब्लड प्रेशर की वजह से। करना क्या चाहिए? आदमी बोलता है सर चलो हो गया, अब करना क्या चाहिए? पहला काम वेट लॉस। अगर आप वेट लॉस करते हैं, हाफ ऑफ द केसेस आर सॉल्व्ड। अगर आप ओबीज, आप अगर मोटे हैं और वेट कम कर लेते हैं, उसके लिए सलाद सब्जी खूब खाइए, बिना ऑयल का खाना खाइए। हमारे रेसिपीज़ देखिएगा, ज़ीरो ऑयल रेसिपीज़, उनको बनाइए वैसे। और दूसरा काम करना है, सोने से पहले अल्कोहल ना लें, नींद का टाइम सही रखें और एडिक्वेट नींद लें। 7-8 घंटे की नींद लेना बहुत ज़रूरी है। और साइड पोस्चर में अगर आप सोते हैं तो बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। नेज़ल कंजेशन रहता है तो उसके लिए आप नेज़ल ड्रॉप्स या स्टेरॉयड स्प्रेज ले सकते हैं। और अगर डिवेटेड नेज़ल सेप्टम के वजह से ऐसा हो रहा है तो आपको मालूम होना चाहिए कौन से पोस्चर में ज़्यादा होती है। अगर लेफ़्ट वाले पोस्चर में ज़्यादा होती है तो आप राइट वाला लीजिए, और राइट में ज़्यादा होता है तो लेफ़्ट वाला पोस्चर। लैटरल पोस्चर में सोइए, टेढ़े होके सोइए, तो उससे काफ़ी हद तक हो जाता है। और ये मैंने देखा है कि जब भी कोई डीप स्लीप में तब होता है, जब लाइट स्लीप में होता है तब उसका फिर मसल स्ट्रेंथ में आ जाता है। और नॉर्मली तो जब हम लोग जगे रहते हैं तो पैलेट के मसल्स को हम लोग ऐसे ही कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो उससे साउंड बंद हो जाता है। तो दोस्तों आज इसी के बारे में आपको बताया है। खराटे से बहुत सारे लोग परेशान हैं। अगर परेशान हैं तो वेट लॉस कीजिए और जो जो मैंने बोला वो कीजिए, और इस वीडियो को ज़रूर लोगों तक पहुंचाइए। मैं जानता हूं हेल्थ के बारे में नॉलेज बहुत सिंपल होना चाहिए, और मैं यही काम करता हूं। एज ए हॉबी है कि मैं लोगों को हेल्थ के बारे में एजुकेट करूं। हार्ट का ट्रीटमेंट करते हैं, अदरवाइज़ हम लोग बिना बाईपास सर्जरी, बिना एंजियोप्लास्टी, इंडिया में हमारे साउल हार्ट सेंटर का करीब 100 ब्रांचेस है, और उनमें आप जाके हार्ट के बारे में जानकारी ले सकते हैं। और हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत सारे वीडियोस हार्ट के बारे में, उनको ज़रूर सुनिए। थैंक यू सो मच।